जानवरों के गुप्त फैक्ट्स। सबसे पहले आपकी बिल्ली के भी बेली बटन हेलो गाइस, माय यूट्यूब ना भी, लेकिन ढूंढने की कोशिश मत करना, कुछ और भी करें। मिल सकता है। नेक्स्ट पेश है आपके लिए चैनल पेंगुइन का बनाइए, अंडा। सब्सक्राइब कमाल करें। की बात यह है कि लाइक ये करना ना उबालने के भूलें। बाद ट्रांसपेरेंट हो जाता है, सीधा आर पार। नेक्स्ट, सफेद सा दिखने वाला पोलर बियर एक्चुअल में काला होता है, सिर्फ उसके बाल ही व्हाइट होते हैं, अंदर से उसकी खाल बिल्कुल काली होती है, मेरे दोस्त की तरह। नेक्स्ट, ये मैंने कभी नहीं सोचा और ना ही सोचना चाहता था, फिर भी आज मुझे जबरदस्ती पता चला कि बर्ड्स, चिड़िया